الحمد لله رب العالمين وصلى الله على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعد ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف حق کے ساتھ کتاب اتاری ہے مصدقا لما بین یدیہ من الکتاب, جو اپنے سے ماقبل کی کتاب کی تصدیق کرنے والی ہے, ومہیمنا علیہ اور اس پر نگراں ہے, فاحکم بینہم بما انزل اللہ تو آپ ان کے درمیان اس چیز کے ساتھ فیصلہ فرمائے جسے اللہ نے اتارا ہے. ولا تتبع اہواءہم عما جاءک من الحق, آپ اس حق کے مقابلے میں جو آپ کے پاس آ چکا ہے ان کی خواہشات کی پیروی نہ کریں. ہم نے ہر امت کے لیے تم میں سے ایک شریعت اور طریقہ بنایا ہے, اور اگر اللہ تعالی چاہتا تو تمہیں ایک امت بنا دیتا. ولیکن لیبلوکم فیما آتاکم, لیکن وہ تمہیں آزمائے ان چیزوں میں جو اس نے تمہیں دی ہیں, اس لیے اس نے ایسا نہیں کیا. فاستبقوا الخیرات, تو نیکیوں کی طرف سبقت کرو. الی اللہ مرجعکم جمیعا, اللہ کی طرف تم سب کا لوٹنا ہے. فینبئکم بما کنتم فیہ تختلفون, تو وہ تمہیں خبر دے گا ان چیزوں کے سلسلے میں جن میں تم اختلاف کرتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے درمیان اس چیز کے ساتھ فیصلہ فرمائے جو اللہ نے آپ کی طرف اتاری ہے. اگر یہ منہ پھیرے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جان لے کہ اللہ تعالی نے انہیں ان کے بعض گناہوں کی وجہ سے تکلیف پہنچانے کا ارادہ کیا ہے. وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ, اور لوگوں میں سے بہت سارے فاسق ہیں, نافرمان ہیں. اَفَحُكُمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ, کیا یہ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ اور اللہ سے بڑھ کر کون بہتر فیصلہ کرنے والا ہو سکتا ہے ان لوگوں کے لیے جو یقین رکھتے ہوں. سورۃ المائدہ آیت 48 اور 50 کا ترجمہ کیا گیا. اس سے پہلے کی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے
तौरेत और इंजील का जिक्र फरमाया और अब यहां कुरान करीम के नुजूल का तज़किरा फरमा रहा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिताब करके अल्लाह ताला ने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने आपकी तरफ हक के साथ किताब उतारा है, कहा कि इस किताब की सिफत यह है कि ये अपने से माकबल किताबों की तस्दीक करने वाली, यानी उन्हीं अहकाम व तालीमात पर मुश्तमिल है, उन्हीं बातों पर, उन्हीं हिदायात पर मुश्तमिल है जो पिछली किताबों में मौजूद थी। और इससे आगे बढ़कर दूसरी सिफत इसकी ये है कि वह मुहैमिन अलैह, ये पिछली किताबों पर निगरा भी है, मुसद्दिक तो पिछली किताबें भी रही हैं अपने से माकबल किताब की, जैसा कि इंजील के सिलसिले में अल्लाह ताला ने इससे पहले की आयत में इरशाद फरमाया। लेकिन कुरान मजीद की खूबी यह है कि वो मुसद्दिक भी है और मुहैमिन भी है। मुहैमिन का मतलब क्या है? तो वो निगरा है, वो चेक करने वाली किताब है और फैसला करने वाली किताब है कि पिछली किताब में क्या गलत है और क्या सही है। तो अब इस बुनियाद पर फैसला कुल बात कुरान करीम की होगी। कुरान करीम जिसकी तस्दीक करेगा वो बात सही होगी, और कुरान करीम से जिस बात की तस्दीक नहीं हो वो बात दुरुस्त और सही नहीं हो सकेगी। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया फहकुम बैनहुम बिमा अंज़लल्लाह, तो इनके दरमियान ऐ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की उतारी हुई बात के जरिए से फैसला फरमाइए। फैसला पहले अल्लाह ताला ने इख्तियार दिया था, चाहे तो आप फैसला करें और चाहे तो फैसला ना करें, एराज कर ले। लेकिन यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहा है कि नहीं, आपको फैसला करना, और फैसला कैसे करना है? तो अल्लाह की उतारी हुई शरीयत, अल्लाह ताला के उतारे हुए कानून के मुताबिक करना है। और फरमाया कि वला तत्तबि अहवाअहुम, आपको इनकी ख्वाहिश की पैरवी नहीं करनी है कि ये नाराज़ हो जाएंगे, और ऐसा नहीं हो कि ये आपको बहला ले, घुसरा ले और आपसे कुछ अलग फैसला करवा ले, ये नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला ने फरमाया लिकुल्लिन जअलना मिनकुम शरीअतन व मिनहाजा, तुम्हें से हर एक के लिए, हर उम्मत के लिए शरीयत और तरीक़ा अलग रहा है, अलग। तो उसूली जो अहकाम हैं वो तो एक ही रहे हैं, अकायद से मुतालिक जो बातें हैं वो तो एक ही रही हैं, और तमाम अम्बिया किराम अलैहिस्सलातु व तस्लीम अकीदे के एतबार से एक ही चीज़ की दावत देने वाले थे। उनके दरमियान इस मसले में कोई इख्तिलाफ नहीं था। इख्तिलाफ किस मसले में था? तो शरीयत में था, वक्त और हालात के मुताबिक जो अहकामात दिए जाते हैं उन अहकामात के सिलसिले में था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मुस्लिम और सही बुखारी वगैरह की रिवायत में इरशाद फरमाया अल अंबिया इख्वतु अल्लात, अंबिया किराम अलैहिस्सलातु व तस्लीम आपस में अल्लाती भाई है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उम्महातुहुम शत्ता व दीनुहुम वाहिद, उनकी माएँ अलग हैं और दीन उनका एक है। तो माएँ मतलब फ़ुरूआत, जो जुज़वी मसाइल हैं, जुज़ियात हैं, शरीयत से मुतल्लिक अमली तफसीरात हैं, वो मुख्तलिफ रही हैं, लेकिन उसूल, जहाँ तक उसूल की बात है, जड़ की बात है, तो वो एक ही रही है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर अल्लाह चाहता तो सबको एक ही उम्मत बना देता, तुमको सबको एक ही उम्मत, तुम्हारे दरमियान कोई इख्तिलाफ नहीं रहता, तुम एक ही दीन के पैरोकार रहते, एक ही तरह की शरीयत पर चलते, किसी किस्म का इनहराफ और किसी किस्म की गुमराही तुम्हारे दरमियान जन्म नहीं लेती। ये कैसे करता वो? तो इस तरह कायनात की दूसरी चीज़ों को पाबंद बना रखा है उसने अपने अहकाम का, कि उसी तरह तुमको भी पाबंद कर लेता और इख्तियार तुमसे छीन लेता, लेकिन ये उसकी मशीयत के खिलाफ है। वो क्या चाहता है? तो उसने ऐसा इसलिए नहीं किया कि लियबलुवकुम फीमा आताकुम, जो नेमतें तुमको दी हैं, जो इख्तियारात तुमको दी गई है अल्लाह ताला की तरफ से, उनकी बुनियाद पर वो तुम्हारी आजमाइश करे। तो तुम्हें इख्तिलाफात में नहीं पड़ना चाहिए, कज बहसियों में मुलव्विस नहीं होना चाहिए, और इधर उधर की बकवासात में पढ़कर अपने असल मकसद और हदफ को नहीं भूलना चाहिए। तुम्हें क्या करना चाहिए? नेकियों के मैदान में सबकत करने की कोशिश करनी चाहिए, एक दूसरे से आगे बढ़ने की कोशिश तुम्हारी तरफ से होनी चाहिए। अल्लाह ने कहा इल्लाही मरजिउकुम जमीआ, सबको तुम्हारे
तुम सबको अल्लाह ताला ही की तरफ लौट कर जाना है, और तुम जिन मामलात में इख्तिलाफ कर रहे हो ना, अल्लाह ताला कयामत के दिन उनके सिलसिले में पूरा फैसला अमली एतबार से फरमा देगा। तो आजमाइश है, आजमाइश को सही रुख दो, सही रुख देकर कामयाबी हासिल करो। अगली आयत करीमा में फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ताकीद फरमाई और कहा कि अल्लाह की जो उतारी हुई चीज़ है ना कुरान और सुन्नत, उसके मुताबिक इनके दरमियान फैसला होना है। अगर आप फैसला फरमाते हैं और ये फैसला कबूल नहीं करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि इनके करतूतों की वजह से अल्लाह ने इनको सजाओं से दो चार करने का इरादा फरमा लिया है, और अल्लाह ये चाहता है कि ये आपकी तलवारों के नीचे आए, इनको जला वतन कर दिया जाए और इनको जिल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़े। और फरमाया कि बहुत सारे लोग तो फासिक ही हैं, इताअत से गुरेज करने वाले हैं, नाफरमानी के रास्ते पर चलने वाले हैं। मालूम ये हुआ कि नाफरमानियों की सजा इस तौर पर भी मिलती है कि आदमी से हिदायत की तौफीक सलब कर ली जाती है, छीन ली जाती है, और आदमी हिदायत से महरूम हो जाता है। इसलिए गुनाहों से बचना चाहिए और जुरत नहीं करनी चाहिए गुनाहों के मुकाबले में। अल्लाह ने आगे फरमाया अफहुकुम अलजाहिलियत यबगून, क्या जाहिलियत का फैसला ये चाहते हैं? जाहिलियत का फैसला, जाहिलियत का फैसला क्या है? तो कुरान और सुन्नत से हटकर जो फैसला भी है वो जाहिलियत का फैसला है। यहूद करें वो जाहिलियत का फैसला है, और मुसलमान भी अगर कुरान और सुन्नत से हटकर फैसला करें तो ये भी जाहिलियत का फैसला है। अल्लाह ने कहा कि अल्लाह से बढ़कर बेहतर फैसला कोई हो ही नहीं सकता करने वाला, लेकिन ये उन लोगों के लिए जो यकीन करते हों। खुलासा इन आयात का ये है कि कुरान करीम के उतरने के बाद अब कुरान करीम ही तस्दीक करने वाली किताब है, कुरान करीम ही फैसला करने वाली किताब है, अब इसी के मुताबिक फैसला किया जाएगा। जो कबूल कर लेंगे कामयाब होंगे, और जो इन्हिराफ करेंगे बर्बाद हो जाएंगे, और आखिरत में उनको अपने किए का मज़ा चखना पड़ेगा। यहूद हो उनको चखना पड़ेगा, नसारा हो उनको चखना पड़ेगा, और इस उम्मत में जो मुशगाफियाँ करने वाले हैं, हीरा पैदा करने वाले हैं, और हीरों की बुनियाद पर दीन इस्लामी में दखल अंदाजी करने वाले हैं, उसके फैसलों की शक्लों को मस्त करने वाले हैं, बदल देने वाले हैं, उनको भी ये समझ लेना है कि उनका भी अंजाम अच्छा नहीं होने वाला है। चोरी की सजा को हीले के जरिए से ख़त्म करना, जिना की सजा को हीले के जरिए से ख़त्म करना, दूसरी शक्ल देना, शराब नोशी के सिलसिले में मुशगाफिया करना, दो किस्म की शराब नाजायज और बाकी हलाल, और कत्ल करने के सिलसिले में दो किस्म की शक्लें कत्ल की है, एहसास उन पर लिया जाएगा और बाकी शक्लें कत्ल की नहीं है। इस तरह की बातें पैदा करने वाले भी गैरुल्लाह के फैसले को और जाहिलियत के फैसले को अपनाने वाले हैं। समझना चाहिए, और ये समझना इसलिए ज़रूरी है कि उम्मत आज जिल्लत और रुसवाई से दो चार है, तो इसके पीछे इस किस्म के ख्यालात और इस किस्म की मुशगाफियों का बहुत दखल है। आइए कुरान की तरफ, आइए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस की तरफ, इसको फैसल बनाएं, इसके इनके जेर साया जिंदगी की गाड़ी आगे बढ़ाएं, हर मामले में अल्लाह के कुरान को, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को हाकिम बनाएं, इस हाकिम की बातेंती में चले। देखिए जिंदगी का कदम कामयाबी के साथ, फराह कामयाबी के साथ आगे बढ़ता है या नहीं। अल्लाह ताला से दुआ है कि वह हमें आगे खोलने, बसीरत से काम लेने, और ज़िंदगी के तमाम उमूर व मामलात में कुरान व सुन्नत के ज़ेर साया चलने की तौफीक व रहमत फरमाए। आमीन व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।